मैं श्री डेयरी फार्म किशनगढ़ अजमेर राजस्थान। ये गिर काऊ है, भावनगर ब्रीडिंग। आप देख सकते हो बहुत अच्छी गिर। ये सेल हो गई है मेरे फार्म पर और आज ये दिल्ली नजफगढ़ जा रही है, नीलगिरी आश्रम। 2 गाय और 1 सांड। आप देख सकते हो। आपको वीडियो मार्फत से दिखा रहा हूँ मैं। इसके बोबे का जो खेती लगाव, अडर क्वालिटी कितनी खूबसूरत है। ये दूसरी गाय है। ये भी दिल्ली के लिए रवाना हो रही है। दोनों के बच्चे हैं और ये अभी लोड होने वाली है। 2 बुल और 2 गौ माता। ले आओ आओ आओ, ले ले। ये दोनों गए आपको दिखा दिए। और ये है हमारा बुल वीरू। 4 दांत है। ये 4 साल का बच्चा है, 4.5 साल का। आप इसकी हेल्थ देख सकते हो। इसके कान, सिर, माथा, प्योर भावनगर ब्रीडिंग। ये अभी बस गाड़ी आ गई है और मैं इसको रवाना कर रहा हूँ। अभी दिल्ली की तैयारी हो चुकी है। औ औ औ।